न्यू कैलेडोनिया के घने पहाड़ी जंगलों में एक अनोखा पक्षी रहता है। कागू और न उड़ सकता है, न ऊंची छलांग लगा सकता है, लेकिन उसकी पहचान उसकी सादगी और संघर्ष में छुपी है। सफेद रंग, लाल आंखें और सिर पर एक सुंदर मुकुट। जब ये मुकुट फैलाता है तो मानो जंगल में प्रेम की हवा बहने लगती है। मादा को रिझाने के लिए वो नाचता है, हल्की आवाज में गीत गाता है। एक सच्चे साथी की तरह कागू पेड़ पर नहीं, जमीन पर घोंसला बनाता है, पत्तों और टहनियों से। एक ही अंडा देता है और दोनों माता पिता मिलकर उसकी देखभाल करते हैं। वो कीड़े, केंचुए और छोटे जीव खाकर खुद भी जीता है और अपने बच्चे को भी पालता है। जंगलों की कटाई और बाहरी जानवरों से उसका जीवन खतरे में है।